तो दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसे अद्भुत फैक्ट, ऐसे तारे के बारे में जो हमारे सौर व्यवस्था की सबसे बड़ी शक्ति है। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सूर्य के बारे में, जो थर्मोन्यूक्लियर विस्फोटों की एक ऐसी विशाल भट्टी है जिसमें ऊर्जा के भयानक विस्फोट होते हैं। और आप बिलीव नहीं करेंगे कि वजन में माउंट एवरेस्ट जितनी एनर्जी हर सेकंड सूर्य से निकलकर अंतरिक्ष में फैल जाती है। हमारे सौरमंडल का 99% से भी ज़्यादा वॉल्यूम केवल हमारे सन में मौजूद है और बाकी 1% में पूरा सौरमंडल बना है।